हे गाइस, हम जा रहे हैं बंदवारा डांग घर से, तो आपके लिए दिखाएंगे पूरी बिल्कुल डांग क्षेत्र का एरिया कैसा है। डांगलैंड डीजी मावई का डांगलैंड बिल्कुल। ये है अपना गब्बर शेर दोस्त, ये है अपना राजा मावई जान का टुकड़ा, और ये अपनी डांगलैंड है पूरी। हेलो गाइस, अब पहुंचने वाले हैं कुछ देर में। हमारे सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, लाइक करें, कमेंट करें। आपकी जगह देखिए तो आप बताएं कमेंट में बताएं कैसा महल है, कैसा महल है। घूमे आप तो बताइए। राजा गुजर घूम के गया है, क्यों तगड़ी गेल है, हो जाएंगे हम चढ़ रहे हैं। अब परेशानी ज़्यादा आने वाली है। चले तो साफ सी आई आईफोन से आई, इसमें चीता मिल जाता है तो क्या होगा भाई। आप मछली है रो क्या होगा। मतलब किशनगढ़ में जो बंदवारेटे में है, बयाना भरतपुर। शेर ओ पट गई भाई, मंडी का ओ भाई ये मैंने अभी शेर का बच्चा देखा। अच्छा ओ भाई बाबा देख, ओ भाई मैंने अभी शेर का बच्चा देखा यहाँ पे। भाई और रोक भाई, और पूरा बंदर देखिए, बंदर है आगे। नैनी मुख के बंदर हैं, देखिए आप देख सकते हैं। हाँ यार, इनके लिए लेके अब चढ़ाई आने वाली है। वेलकम है, वेलकम। हमारे लिए वेलकम लिखी गई है अभी। अब उतरना पड़ सकता है हमको। तू आ गए ना लहरी जी सामान से ले लो यार, खसानी ले ले। देखिए ये चढ़ाई है, अब हमको उतरना पड़ा है। क्या नहीं? हाँ, ये नज़ारा देखिए इधर बंदवारेटे का। ये आपको और दिखाते हैं, यहाँ से खड़ा होना पड़ेगा। देखो चल ले भैया इसको लिए, चलो मैं तो आ रहा हूँ। बंद कर ले वो परेशान कर रहे हैं। हेलो भैया देखिए क्या नज़ारा है। सुकून है भाई, सुकून। सुकून का नाम तो सुना ही होगा। सच में यहाँ सुकून है। देखो आप डोकरा की कसम खा के गब्बर को पूछो आप, सुकून है। गब्बर को पूछ सकते, बड़े बीमार आदमी था, अब भी अब इसको सही है, पसंद। सुकून है भैया, डोकरा की कसम खाएगा करे, एकदम मस्त माल है। ये अब आने वाले हैं सामने में। ये सामने महल है। अब हम पहुंचने वाले हैं, बहुत कठिनाइयों से पहुंचे हैं, परेशान हो गए बहुत। रुक जा, मैं आ रहा हूँ। ले भैया घूमो। अरे वो परेशान कर लियो। वास्तव में नज़ारा बहुत अच्छा है, आप देख सकते हैं खुद भी। देखिए क्या महल है,
अब हम पहुंच गए हैं। अंदर लिया मोटरसाइकिल है, अंदर लिया। हाँ, और आपको ऊपर चढ़ के दिखाते हैं। हम ऊपर चढ़ चुके हैं। देखिए नज़ारा, वास्तव में नज़ारा देखने लायक है। देखिए ये महल है। ये अंदर पहुंच गए, मैं फंस गया हूँ। चलो मैं इधर से कूद के जाता हूँ। देखिए ये महल है। ये हमारी मोटरसाइकिल है। हैरान है वो। ये नज़ारा है किशनगढ़ महल का। ये गब्बर भाई, ले भाई अंग्रेज। ऐसा ऐसा लग रहा है जो बाहर का टूरिस्ट वो होते हैं ना, साउथ अफ्रीका। बाहर से ही आया ना। साउथ अफ्रीकन। अम्मा से बोले अम्मा चाय पिलाएगी तुम्हारे लिए। बिल्कुल। दादी दादी पर चाय। हाँ वैसे ही दिखा ना। ये यहाँ से नीचे जाने के लिए रास्ता है, नीचे पानी में। नहीं जी, पोलो से कहीं को है। कौन सा जी बस सुबह की होगी ना, सुबह। ये देखिए, साइलेंट आओ, कोबरा सांप मिला। वो सुन इनमें नहीं हो यार, देख। अरे बे तो गए यार, अंदर घुस गए। ये बड़े भाई आ रहे हैं। ये आप इसका नज़ारा देखिए नोवाल्टी का। ये महल है। क्लियरिटी देख। जहाज कल्ला दे चार्ज। चलिए जन्नी ड्रोन बना लेते। बीता ना। ये महल है। तो आपके लिए सुनसान है। सुनसान डरा है भाई। देखो तुम कितना भयानक लग रहा है। विनीता कल्ला पूरा लग रहा था। पूछ फुरा गई है। अनिल जयसिंह ताऊ का गुड्डू माँ भैया। ये देखिए, ये महल। नहीं नहीं, बावड़ों कोई कीड़ा कांड ये सिस्टम नहीं। भैंस बदलती हैं भाई लोगों। हम्म, भैंस बदलते हैं नीचे। इन नले सन नले यार का जी। हाँ मिठाई दे। ये है कॉलोनीज, मैंने इस पे यार मिटा रखी है। सवाई महाराजा श्री किशन सिंह बहादुर। सवाई महाराजा श्री किशन सिंह बहादुर जंग बहादुर जंग के कारण ऑन दी
बर्थडे हो जा। थर्ड 30 है ना, बर्थडे ऑफ महाराज कुमार श्री गिरेंद्र राज सिंह मुट्ठू टू कॉमरेड दी पेरोड दैट यार मिट रही है। ये भी इनकी डिग्री है। हाँ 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 यस यस। यस यस। ये उन्होंने डिग्री कर रहा कहीं बीकॉम फलाना ढिकाना। अरे देख यार इधर नज़ारा लगी है, देख कढ़ाई बड़ाई बाइक जा रही है भाई अपनी धीरे धीरे। यहाँ से बिल्कुल नीचे तक 1 किलोमीटर है। हाँ, चढ़ने में परेशानी आई थी पर उतरने में बड़ा आनंद आ रहा है। हाँ पेट्रोल तो बच गए, पेट्रोल बहुत महंगी है गई। क्या ना यार। देखिए कितना नीचा है। यार यहाँ से ओ यहाँ से जाने में कुछ नहीं बचेगा। गब्बर को तो कछु मिले ना रहे। गॉड। हमारे तो कछु निशानी तो मिल जाएगी। ये ने लगा दबा के नहीं। हाँ आगे कंट्रोल है तो बड़ी सकत। दे तो हैं ब्रेक। देखिए उतरते जा रही है। ओह गॉड। बस बंद। ओ के हाथ में कांटे लग गए। अब हम निकल चुके हैं और रोड का आ चुके हैं। अब जा रहे हैं बंद बारे। अब वहाँ का नज़ारा देखिए।